शेखुपुरा से हमारे नुमाइंदे खालिद गोलडवी के मुताबिक शेखम मरीद के रोड पर एंग्रो फूड के सामने तेज रफ्तार मोटरसाइकिल और कार में तसादम हो गया। तफसीलात के मुताबिक हादसे में मोटरसाइकिल पर सवार शौहर जाँ बहक जबकि बीवी शदीद जख्मी हो गई। जख्मी होने वाली औरत आयशा जोजा सुहेल उम्र 30 साल जबकि जाँ बहक होने वाला शख्स सुहेल वल यूनुस उम्र 35 साल सकनामाना वाला बताया जा रहा है। रेस्क्यू 1122 की टीम ने जख्मी होने वाली औरत को अस्पताल पहुंचाया जबकि डेड बॉडी पुलिस के हवाले कर दी।